सबसे पहले मैं आपको ये सौंफ दिखा देता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं, ये सौंफ एक जैसे आपके जीरा के नामा होता है। और ये सौंफ ध्यान से देख लीजिए, इसके बहुत सारे फायदे हैं। कई बीमारियों में इसका सेवन करने से ठीक होता है बहुत जल्द। तो इसलिए मैं आपको ये सौंफ दिखा रहा हूँ कि आप सौंफ को अच्छी तरह से इसे पहचान लें कि ये छोटे दाने में होते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस सौंफ को पहचान लिए होंगे और इसके पौधों को भी आप जानते होंगे। चलिए मैं इसके विषय में इसके फ़ायदे बताता हूँ कि यह किस किस उसमें फ़ायदे में काम आता है। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपने किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो भोजन करने के बाद वो क्या करते हैं कि मिश्री और आपका ये सौंफ रख देते हैं। इससे क्या होता है कि ये सौंफ यदि 2-4 दाना मुंह पे डालने से यदि किसी के मुंह से दुर्गंध आती है तो मुंह की दुर्गंध आना ठीक हो जाती है। सबसे पहले मैं आपको और एक चीज़ की जानकारी ये दे देता हूँ कि आप ये किस बीमारी में कैसे फ़ायदा करता है, किस किस बीमारी में फ़ायदा करता है। चलिए मैं आपको सीरियल से बता देता हूँ। जैसे वात तथा पित्त को शांत करता है। यदि किसी को वात या पित्त का समस्या है, या किसी को भूख नहीं लगती है, या भोजन नहीं पच पा रहा है, ठीक है, किसी को हृदय या मस्तिष्क से कोई परेशान है, या गठिया या वात, ठीक है, और आँखों से कोई परेशान है, यदि किसी की योनि महिला के योनि में दर्द है, किसी को गैस की समस्या है, अपच है, तो इन सब पेचिश है, उल्टी है, टीबी आदि कई ऐसे बीमारियों में ये फ़ायदेमंद है। मैं आपको ये भी बता दूं कि सौंफ क्या है, व्हाट इज़ द सौंफ, ठीक है। सौंफ इस प्रकार का प्राचीन काल से मुंह को शुद्ध करने और घरेलू औषधि के रूप में जाना जाता है। इसका पौधा लगभग 1 मीटर ऊंचा होता है तथा सुगंधित होता है। इसके पत्तों का प्रयोग सब्जी बनाने में भी किया जाता है और ये ज़्यादातर भूमध्य सागरी इलाके में सौंफ जैसा एक ही पौधा पाया जाता है, जिसे एनीसीड कहते हैं। आपको मैं ये भी बता दूं कि ये हर जगह पूरे इंडिया में हर जगह ये सौंफ की खेती भी होती है, जिसे कई भाषाओं में भी जाना जाता है। चलिए हम ये भी जान लेते हैं कि सौंफ का कितने नाम हैं और क्या क्या फ़ायदे हैं इसके, ठीक है। इंग्लिश में इसे तो आप कहते हैं बेटर फिनेल, ये आप देख रहे हैं, इस सौंफ को इंग्लिश में कहते हैं बेटर फिनेल, और कॉमन फिनेल भी इसे कहते हैं सौंफ को। आप ये छोटे छोटे दाने हैं। और मैं आपको हिंदी में तो सौंफ कहते हैं, बड़ी सौंफ कहते हैं, और मराठी में इसे जो कहते हैं बड़ी सेपू कहते हैं। और जो अपने यहाँ संस्कृत में बोला जाता है, इसे संस्कृत में कई भाषाएं में बोला जाता है। एक होता है छात्रा, दूसरा सले, सलीन, माधुरिका, मिसिंग, इस नाम से जाना। उर्दू में इसे पन माधुरी कहते हैं। आपने देखा होगा कि दुकानदार जब पान लगाता है तो इसमें सौंफ भी डालता है। और इस प्रकार से ये अनेक नामों से हर स्टेट में अलग अलग नामों से जाना जाता है। अब आइए मैं आपको मेन पॉइंट पर चलता हूँ कि सौंफ के क्या क्या फ़ायदे हैं। आप ये देख पाए, यदि किसी के पेट में समस्या है, कब्ज बन रही है पेट में, और बच्चों को पेट में दर्द, मरोड़, कब्ज होता है, ठीक है, जो खाना भी नहीं पचा पाता है, तो इसमें आपको सौंफ का कैसे इलाज करना है मैं आपको इसको बता देता हूँ कि 1 से 2 ग्राम सौंफ की जड़ ले लें, इसका चूरन बना लें, ठीक है। और इसका सौंफ के बीज ये आप जो दिख रहा है, सौंफ का काढ़ा लें और इसे 5 से 10 मिली मात्रा में भोजन के प्रत्येक दिन इसको बच्चों को खिलाने से बच्चों को कब्ज ठीक हो जाता है। और मैं आपको इसके आगे बता देता हूँ, जैसे किसी के आँखों में समस्या होती है तो उसमें किस प्रकार, किसी को क्या होता है कि आँखों में धुंधलापन दिखाई देता है, तो उसके लिए क्या कारगर साबित हो सकता है। सौंफ, यदि किसी की आँखों में जलन होती है, लालिमा छा जाती है, उससे व्यक्ति परेशान होता है, तो इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, शर्त या बिल्कुल ये सौंफ के पत्ते के रस में करना क्या है कि सौंफ के पत्ते ले लें और उसको रस निकाल लें। रस निकालने के बाद रुई में भिगोकर आँखों पे रखें,
ठीक है। आँखों में रखने से क्या होता है, आँखों की जलन, दर्द तथा लालिमा की परेशानी ठीक हो जाती है। और इसी प्रकार से 1 से 2 ग्राम, और दूसरी विधि बता देता हूँ कि 1 से 2 ग्राम सौंफ, ये आपको सौंफ है, 1 से 2 ग्राम सौंफ के चूरन में 65 मिलीग्राम क्या करना है आपको, खसखस पानी यानी कि पोस्ता का दाना, पोस्ता का दाना आप लोग देखें उसमें मिला लें। इसे नियमित रूप से सेवन करने से आँखों की रोशनी वापस आती है और आँखों के रोग जो होते हैं वो भी ठीक हो जाती है। इस प्रकार से आँखों में एक फ़ायदेमंद होता है। आप इसका बराबर सेवन करने से आपके आँखों में बराबर रोशनी आ जाती है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि यदि किसी को खांसी आती है, किसी के गले में सूजन होती है, सूखी खांसी आती है, गले में हल्का सूजन आ जाती है, तो इसमें करना क्या है कि ये सौंफ अंजीर के साथ, अंजीर का नाम सुना है, अंजीर के साथ ये सौंफ का सेवन करने से सूखी खांसी, गले की सूजन में काफ़ी जल्दी राहत मिल जाती है। बस इसका सही तरीके से इसका सेवन होना चाहिए। अब अगला पॉइंट आपको बता देता हूँ कि यदि किसी को दमा की बीमारी है, सांसों की बीमारी, सांस लेने में दिक्कत होती है, काफ़ी तेज तेज सांस आती है, फूलने लगती है सांस, तो उसके लिए भी इसको भी अंजीर के साथ सौंफ का सेवन करने से क्या होता है कि सूखी खांसी, गले की सूजन भी मैंने आपको बताया पिछले उसमें, और लंग कैंसर में भी इसका लाभ मिलता है। 5 मिली सौंफ के पत्तों में, ये इसका आपको पेड़ देखें, इसका पत्तों में के साथ स्वरस, इसका रस निकाल करके सेवन करने से अस्थमा ठीक हो जाता है। यदि किसी को बराबर भूख नहीं लगती है, यदि किसी को बराबर भूख नहीं लगती है, भूख को की कमी महसूस होती है, भूख नहीं लग पाती है और पेट भरा भरा जैसा लगता है, तो उसमें सौंफ क्या काम है, बहुत एक इसमें करना क्या है कि आपको सौंफ तथा काली मिर्च का चूरन बना लें। इसे 205 ग्राम की मात्रा में गुनगुने जल यानी गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से भूख लगने लगती है, भूख बढ़ती है। इस प्रकार से आप अपनी भूख का भी इलाज कर सकते हैं। चलिए मैं अगला आपको बता देता हूँ कि जैसे कब्ज है, अभी मैंने पीछे उसमें बताया था कब्ज में क्या है, इसका किसी कब्ज बनता है या किसी बच्चे के पेट में दर्द होता है, तो इसमें करना क्या है आपको कि 1 से 2 ग्राम सौंफ की जल का चूरन बना लें और सुबह शाम इसको खिलाने से कब्ज में काफ़ी लाभ मिल जाता है। और दूसरी इसकी विधि है कि सौंफ के बीज में काढ़ा, सौंफ का ये बीज है, इसका 5 से 10 मिली मात्रा में बना लें और भोजन करने के बाद इसको 1 चम्मच खिलाने से कब्ज की समस्या दूर हो जाती है। इस प्रकार से दोस्तों इसमें कई प्रकार के फायदे। यदि किसी महिला को, अगर वो महिला डिलीवरी से है, ठीक है, यदि उसको स्तन में दूध नहीं बन रहा है, तो उसके लिए भी ये कारगर साबित हुआ है। जो स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं उनके लिए सौंफ बहुत लाभकारी है। इसमें बता देता हूँ कि इसमें एथनॉल नामक तत्व पाया जाता है। सौंफ में एथनॉल नामक तत्व पाया जाता है जो फाइटोएस्ट्रोजन है और महिलाओं के दूध बनाने की क्षमता को बढ़ाता है। क्या करता है, महिलाओं के दूध बनाने की क्षमता को ये बढ़ाता है। और इसके साथ साथ स्तन की जो सूजन कम करने में भी सौंफ बहुत मदद करता है। इसलिए इसे गर्भवती महिला को खाकर, जो स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं, इनका सेवन जरूर करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, यदि किसी महिला को मासिक धर्म से परेशान है, अनियमित रूप से उनका मासिक धर्म होता है, नियमित रूप से नहीं हो पा रहा है,
तो उसमें करना क्या है कि ये सौंफ जो आप देख रहे हैं और जो अनियमित होती है तो काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे मसलन पेट में दर्द होने लगता है, मरोड़ शुरू हो जाता है। ये मासिक धर्म के शुरू होने से पहले सामने आते हैं, ये उनके लक्षण होता है। तो इन सब के लिए करना क्या है कि इसका फायदा आप इस सौंफ का उपयोग करके गुनगुने पानी के साथ शुरू लगभग आपको 10 दिन इसका सेवन सुबह शाम गुनगुने पानी में 1 चम्मच सौंफ मिलाकर पीने से आपकी मासिक धर्म भी बराबर होने लगेगी। इस प्रकार से मैंने आपको कई सारे फायदे बताएं। आपको इसका मेन तरीका ये है कि सही तरीके से इसका सेवन किया जाए, तभी इसका फ़ायदा आपको मिल सकता है। बहुत सारे फ़ायदे आप इसका यूज कर सकते हैं इस सौंफ के ज़रिए से। चलिए दोस्तों, यदि मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर अपने दोस्तों को शेयर करें। यदि किसी को किसी प्रकार की समस्या है तो वो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। और यदि मेरे चैनल पर भी नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्लस बेल आइकन कर दें, जिससे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच रहे। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद।